how to check our mix is proper or not, check on outside referencing speakers. जो बाहर की दुनिया में स्पीकर्स पे सुनते हैं उस पे सुनेंगे. तो हेलो गुरप्रीत जी, कैसे हैं आप? जिंदगी कम पड़ जाएगी सर म्यूजिक में, तो ऑफ कोर्स जिंदगी कम पड़ जाएगी. हाउ आर यू क्या शाहत सर को मिलने का मन? दिव्या कैसे हो? सो जाओ पड़ोसी. अरे मैं उधर नहीं हूँ. पड़ोसी, आई एम नॉट राइट नाउ इन द सेम प्लेस, आई एम ट्रैवलिंग समवेयर एल्स. डिड आई एवर प्ले एज अ डीजे? नो आई हैवंट. मे बी एट होम इन पार्टीज और समथिंग लाइक दैट. इज एटमोस द फ्यूचर ऑफ म्यूजिक? फ्यूचर ऑफ म्यूजिक और फ्यूचर ऑफ साउंड? म्यूजिक तो अलग चीज़ है. बहुत सारी चीज़ें आएंगी. अभी तो एटमोस है, स्टीरियो, अभी तो क्या क्या आने वाला है, लेट्स सी. I do only little compression and limiter, but the track gets worse. Any advice for mastering? Mastering is always about little only. Thoda EQ, thoda compressor, thoda limiter. Thoda se bahut bada ho jata hai. Yes, Esha, we will meet one day. Sir, would you say something on ASTR? ASTR, main baad mein batata hu. Can't wait to witness the album of Bhimla Nayaki. Yeah. I am enjoying the process of working on Bhimla Nayaki. It's crazy. Wow, so much of it. You look a little like Skullix. Indian Skullix. I don't look like Shadab. How to work as a asset with a producer and engineer? You have to know about basics, you have to have some kind of performance, then you can easily work with people, because once they are happy with your stuff or comfortable with your thing, then it's damn easy to be as a team and work. Just some few minutes back, I watched the breakdown of Inky over again, long time, check the bass guitar processing, but apne sir wahi nahi bataya. मैंने नहीं बताया, बट उसमें होगा ना, जो भी है वो तो सब सामने ही है. मतलब उसमें तो कुछ मैंने रखा ही नहीं है. अननोन एलिमेंट. अप टू व्हाट एक्सटेंड ऑडियो इंटरफेस इन्फ्लुएंस द मिक्स? इफ नॉट देन व्हाट इज द सीक्रेट ऑफ ग्रेट मिक्स? इट इज सैंपल इट अपार्ट फ्रॉम द स्किल्स. इट्स ओनली स्किल ब्रदर. इट्स द पैकेज, प्रोडक्शन, म्यूजिक, राइटिंग, सॉन्ग. आफ्टर दैट इट्स द मिक्स. There is no secret. There is no secret sauce. It's only about practice and understanding and developing our ear, brain and ear to calculate thing in right way. Audio interface does influence the mix, because agar audio interface acha nahi hai, to jo hamara playback hai, that is not so good. So that means we are not getting the right, playback. So that agar playback sahi nahi aaya, to fir judgment ka issue ho gayi hoga. So, ये सीन है. तो इट्स अ थैंक यू गुरप्रीत, यू आर ऑल्सो रॉक स्टार. यू आर एक्चुअली द मेन रॉक स्टार. हाउ कैन आई मेक इट मोर वार्म एंड सूदिंग? मोर वार्म, सी मोर वार्म यू हैव टू डू इट इंटरनली. मास्टर पे भी कर सकते हैं, बट इंटरनल ही करना पड़ता है. आई एम गुड आतिफ खान, हाउ आर यू? चिक्सी, अच्छा चिक्सी के साथ पिक्सल. पिक्सल वाह उत्कर्ष. हाउ टू मिक्स वोकल इन डेड सेंटर? इफ यू हैव वोकल वन ट्रैक, इट इज़ गोइंग टू बी डेड सेंटर. एंड अबाउट वोकल मिक्सिंग, तो मैंने मतलब जितने भी गाने मैंने ओपन किए उसमें सारे अलग अलग डिफरेंट प्लेबैक सिंगर्स, डिफरेंट आर्टिस्ट, सबके वोकल्स हैं और सबके प्रोसेसिंग का अलग अलग तरीके से आई हैव एक्सप्लेन्ड ऑल्सो कि मैंने क्या किया है. तो यू कैन जस्ट गो थ्रू इट एंड विल गेट एन आइडिया. एक्चुअली मैं हर हफ्ते आपके यूट्यूब. थैंक यू सो मच पंडित जी, हाउ आर यू? पंडित जी, पंडित जी इज अ फैंटास्टिक म्यूजिशियन गाइस. हाउ टू अचीव विथ माई मिक्सेज आर्ट वाइड इनफ? सो वन सीक्रेट थिंग आई विल टेल यू, टू गेट वाइड मिक्सेज डोंट, I don't know, I should say this or not, but don't depend on widener too much. Widener से mid कम हो जाता है, mid मतलब center कम हो जाता है, और एक बार center कम होता है तो you have less pronunciation of low mids,
and lower end in your mix, so it's not going to sound wide. Can you believe the secret of extra width is the your mid channel? If your mid is solid, you will have a very nice width on the mix. It's very crazy actually. Stereo के लिए center मतलब center सही होना बहुत ज़रूरी है. अगर सिर्फ stereo पे concentrate करेंगे तो mix wide नहीं बजेगा. Wide हो सकता है, plugin डाल के expand किया तो it will get spreaded. That is just the spread. But wide width is always dependent on how much low mids we have in the mix. Low mid and lower end. That decides the width of the song. थोड़ा थोड़ा करके एक पूरा गेम करके साइंटिफिक अगर जाएंगे तो थोड़ा लंबा एक्सप्लेनेशन है. एक फ़ोन के माइक से गाना रिकॉर्ड किया, मिक्स का फंडा सेम ही होगा क्या? सबसे पहले तो फ़ोन के माइक से रिकॉर्ड किया है तो मैं पता नहीं बता नहीं सकता हूँ, बिकॉज फ़ोन रिकॉर्डिंग विल नॉट यू नो इट नॉट कैप्चर फुल रेंज. सो उसको कितना भी मिक्स करोगे इट्स गोइंग टू साउंड सेम ओनली. सर आवाज़ आ रही है कुछ घिसने की. मेरा माइक्रोफोन इतना फ़ोन का इतना ये है क्या? नीर बॉय ओरिजिनली कहाँ से है? मैं ओरिजिनली एक्चुअली पटना से हूँ, फ्रॉम बिहार. आर यू ओपन फॉर गरीब पीपल लाइक टू अस वर्क टुगेदर? गरीब पीपल आई एम ओपन टू लॉट ऑफ आर्टिस्ट एक्चुअली, इट्स जस्ट टाइम फैक्टर. थैंक यू फॉर द एफर्ट यू आर पुटिंग इन, थैंक यू सो मच मैन. डिस्टॉर्शन कितने अंडर रेट? अरे यार थैंक यू डिस्टॉर्शन गीक, वाह. मैं सबके मैसेज पढ़ रहा हूँ, उसके बाद कोई लाइव आएगा क्या? सर मर्डीनेस को कैसे अप्रोच किया जाए? मर्डीनेस बेसिकली यू नो 200 180 से लेके 500 के एरिया तक बीच में रहता है. सो उसको क्लीन करना पड़ता है विदाउट गेटिंग इट ओवरलैप टू सम अदर फ्रीक्वेंसीज. सो बेसिकली इट्स ऑल लिसनिंग ओनली, ऐसा कोई ट्रिक नहीं है गाइज. इसीलिए तो मैं बार बार बोलता हूँ कि इट्स ऑल अबाउट सीक्रेट, देर इज नो सीक्रेट सॉस, देर इज नथिंग लाइक एज शोन ऑन यूट्यूब 10 सेकेंड सीक्रेट 5 मिनट्स मास्टरिंग, देर इज नथिंग लाइक दैट गाइज. इट्स ऑल इट्स अ गुड थिंग टू वॉच दिस काइंड ऑफ वीडियोज टू गेट एन आइडिया फ्रॉम वेयर टू वेयर इट वेंट, बट ऐसा कोई सॉस सीक्रेट सॉस नहीं. How to do a screen recording logic of the internal sound of your that you'll find on Google, I believe. मैं हुआ बेस और किक को मिडी से स्टीरियो एक्सपोर्ट कर सकते हैं या मोनो एक्सपोर्ट ही करना है? इवन इफ यू एक्सपोर्ट स्टीरियो मतलब एल आर करेक्ट, इफ यू आर ट्रिगरिंग योर सोर्स इज इन एल एन आर नॉट डेट नॉट सिंगल चैनल, सो यू कैन जस्ट एक्सपोर्ट इट दैट वे ओनली. इट्स नॉट गोइंग टू चेंज द साउंड. साइड चेन प्रोसेसिंग बताया आपने, बस साइड चेन, आई लव साइड चेन. एंजॉय द प्रोसेस, यस. जब तक स्ट्रेस ही तो यू नो सब सिखाता है. इन ब्रेक से मैंने तो प्रेजेंट का काम एप्पल नाम दिया. हाँ सर आई एम टॉकिंग अबाउट अटैक एंड डीके सस्टेन रिलीज. अटैक डी के सस्टेंड रिलीज ऑफ वॉट कंप्रेसर? भाई हु ट्यू डिनो का फैन, हाय डिनो हाउ आर यू? एक्चुअली डिनो यू आर अवेक 2 o'clock. बाय द वे हमारा भाई थोड़ा जल्दी सो जाता है और जल्दी उठते हैं, एक्सरसाइज करते हैं काफ़ी. मुझसे ऑपोजिट है डिनो, मैं पूरा उल्टा हूँ. मैं एक्चुअली इनफैक्ट रात में लेट नाइट तक डिनो को जगाता रहता हूँ और डिनो को नींद आती है. हाउ मच इम्पॉर्टेंस ऑन प्री डिले इन रिवर्ब? वेरी मच इम्पॉर्टेंट, वेरी वेरी मच इम्पॉर्टेंट. प्री डिले, लीव द वर्ड प्री डिले, जस्ट थिंक इट लाइक हाउ मच क्या बोलते हैं रिवर्ब को कितना लेट कर रहे हो. प्री डिले इज एक्चुअली दैट ओनली, हाउ मच यू आर डिलेइंग द रिवर्ब. जो रिवर्ब का स्टार्ट पॉइंट है उसमें वेरी लो सिग्नल, देन If you are recording on 24-bit, it is getting, you know, it's recording as a 16-bit thing. So not very low also, and not so high that it distorts. Suggest me headphone for live sound hearing. Live ka utna idea nahi hai mere ko headphone ka. But live mein hai, I'll ask my friend and I'll tell you.
यस लाला भीमला स्टीरियो इमेजिंग के कुछ टिप्स मिल जाते। मेरा लास्ट लाइव है ना, उसमें मैंने स्टीरियो इमेजिंग के बारे में बहुत कुछ बताया है, एक बार वो देख लो। दीपेश आया है क्या? हाय अक्षय, आई एम फाइन, हाउ आर यू? श्रीलंका, व्हाट व्हाट इज़ योर फेवरेट कंप्रेसर? माय फेवरेट कंप्रेसर इज़ द बेसिक डॉ, क्यूबेस का बेसिक, लॉजिक का बेसिक, सबका बेसिक। हाँ मंत्रा है, एक्चुअली मैं बहुत बिजी हो गया हूँ पिछले 2-3 महीने से। नाउ ऑल्सो आई एम ट्रैवलिंग, सो एक बार बॉम्बे जाऊँगा तो देन इज नो, आई एम नॉट गेटिंग टाइम ऑन लिया, एक्चुअली बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा है मुझे, तो आई हैव टू डू ऑल दिस। एक्चुअली आई अकेला हूँ ना, तो देर आर सो मेनी थिंग्स टू डू। स्टीरियो मिक्सेज है, मास्टर है, शोज है, एटमोस मिक्सेज है, एटमोस सॉन्ग मिक्सेज है, सो आई गेट फ्री फ्रॉम वन थिंग, देन आई गेट यू नो बिजी इन अदर थिंग, देन लाइव है, देन एक्सप्लेनेशंस है, इंस्टाग्राम पे रोज यू नो मोर देन 200-300 मैसेजेस है जिसके जवाब देता हूँ मैं, बेसिक ही जो भी है, बट आई ट्राई टू आंसर, तो सारा टाइम चला जाता है, बट मैं बॉम्बे जाता हूँ तो करता हूँ। सराउंड मिक्स करने पे क्या लाउडनेस भी डिवाइड हो जाता है? नहीं, लाउडनेस डिवाइड कैसे होगा? लाउडनेस जो अगर हम इफ़ यू आर लिसनिंग ऑन 60 डेसिबल्स, इफ़ यू आर डिवाइडिंग इट्स गोइंग टू बी 60 डेसिबल्स ओनली। आई एम फाइन विशाल, इज देर एनी फ्यूचर ऑफ डब स्टेप इन इंडिया? वॉट यू थिंक? दैट ऑल डिपेंड्स ऑन वॉट काइंड ऑफ म्यूजिक पीपल आर लिसनिंग, सो यू नो पीपल माइट बी एबल टू से इट मोर क्लियरली वंस यू से टू गेट अ क्रिस्प मिक्स, कट द हाई फ्रीक्वेंसी विथ सीजर। हाई फ्रीक्वेंसी कट? नो, इफ यू कट द हाई फ्रीक्वेंसी यू नॉट गेट क्रिस्प मिक्स। क्रिस्प का मतलब ही है यू नो लिटिल बिट ऑफ हाईज मसाला। वेन आई एम टर्निंग इन टू म्यूजिक राइटर? नॉट एट ऑल, वाई वुड आई? अरे इतने सारे लोग हैं अभी अभी लाइव में, इतने सारे लोग हैं जो आगे आके कंपोज करेंगे, म्यूजिक करेंगे, तो मैं क्यों म्यूजिक करूँगा? मुझे मिक्स पसंद है, मैं मिक्स ही करूँगा। थैंक यू सो मच नैनी बाबू। लाइव ऑफ कोर्स, हेलो, कुड यू प्लीज डू अ सेशन विद अनिरुद्ध सर? प्लीज गिव योर ग्रूवी सेशन, रियली मिस यू। ओके, डिनो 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 डिनो, क्लब हाउस ब्रेकडाउन वीडियो कब आएगा? आप भी क्या बोलूँ, मैं बता चुका हूँ क्या रीज़न है, इसलिए नहीं आ पा रहा है। मिक्स होता है वोकल, आई वॉन्टेड माई वोकल टू बी वार्म एंड सूदिंग। यूज़ ट्राई ट्राई टू यूज़ मल्टी बैंड, ट्वीक इट एट द सेम टाइम कट इट, सो यूल हैव अ वेरी नाइस ग्लू एंड सैचुरेशन ऑन द फ्रीक्वेंसीज विच यू आर ट्राइंग टू बूस्ट एंड कट एट द सेम टाइम। दैट इज़ द मैजिक ऑफ मल्टी बैंड, एवरीथिंग इज़ मैजिक मैन। वॉट इज़ योर माइक्रोफोन यूजिंग वोकल? वेयर? आई डोंट सिंग ना, आई डोंट रिकॉर्ड ऑल्सो, सो बट आई लाइक रेफरेंस कार्डियड। दिनेश, यू हैवंट स्लेप्ट? इट्स 2 o'clock, स्लीप मैन, अदरवाइज आई विल कम टू योर रूम नाउ, आई विल डू टाइप, आई वॉज गेटिंग बोर्ड, दैट्स व्हाई आई केम लाइव। हाउ टू यूज़ कंप्रेशन टू गेट अ नीट फैट? है तो उसके सेपरेशन को कम कर, फ्रीक्वेंसीज को क्लीन करते हैं, तो उसके बस को कंप्रेस करते हैं थोड़ा सा, टू जस्ट यू नो अगेन गेट एवरी थिंग टुगेदर। सो बेसिकली कंप्रेसर से ग्लू होता है, EQ से सेपरेशन आता है, क्लीनिंग होता है मोटा मोटा, मेजरली। एनी टेक्निक टू रिड्यूस डिजिटल हार्शनेस फ्रॉम लेयर्ड मल्टीपल सिंथ? ट्राई टू चॉप ऑफ अराउंड फ्रॉम 4K टिल 7K, कट करके देखो एक बार, 2-3 dB, 1 dB, जो भी अकॉर्डिंग टू यू, यूल फाइंड दैट द हार्श फ्रीक्वेंसी इज डिप्ड एंड योर स्वीट हायर एंड इज देयर एंड ऑल द अदर फ्रीक्वेंसीज आर देयर। ट्राई दिस, इट विल हेल्प। एनी टेक डीके और सस्टेन समझना कंप्रेसर का? डीके और सस्टेन को अगर मैं तो डीके और सस्टेन को एक्चुअली सस्टेन या रिलीज, डीके और सस्टेन समझाओ ना, कंप्रेसर कंप्रेसर में सस्टेन डीके, फिर से एक बार क्वेश्चन देख लो भाई। मेरी आदत है हर चीज़ में ज़्यादातर रिवर्ब डाल देना, ऑकवर्ड साउंड्स गुड, बट क्या ये प्रैक्टिस सही है? अगर कानों को सही लग रहा है तो सही है, अगर सुनने में अच्छा लग रहा है तो सही है। सर वोकल के रिवर्ब को राइट में ही पैन किया जाता है? नहीं। आपके वीडियो बहुत हेल्पफुल होते हैं, थैंक यू थैंक यू। हाँ डीनो डीनो भाई, डीनो योर फैन इज़ हियर, ही इज़ कॉलिंग यू,
It's okay to record vocal in mono. Definitely, vocal records in mono only. Until if you are not recording chorus or some kind of group vocal, then you should record mono. If you have less people, like say suppose only 3 or 4 people dubbing as a group vocal, then you should try to have mono, two monos, so L and R, rather than stereo mic. If you record two monos and pan it LR, it's going to sound better, full, wider, bigger, broader. MS Technic is nice, but it doesn't sound broad. So two multi mono is always broader than recording at a time with stereo mic. So if you're recording strings like live violins, record two mono and have one stereo mic also for ambience. Pre-delay, yes Malik, pre-delay bahut difference lata hai. Any tips with panning? And your L and R ka jo signal hai na, it should not fight with your center signal. And rest is all dependent on how the song is produced. Agar us production mein hi bahut acche se distribute kiya hua, toh you don't need to, you know, think so much about panning. free class. Okay, अरे डिनो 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 18 dB तक वोकल रिकॉर्ड कर सकते हैं क्या? ज़्यादा लो नहीं, बहुत लो है, थोड़ा और बढ़ा दो. माई इंटरफेस आउट डज नॉट हैव स्टीरियो रिकॉर्डिंग एंड इट टर्न्स आउट. स्टीरियो रिकॉर्डिंग इंटरफेस, इंटरफेस में तो एल आर दो इनपुट होगा तो स्टीरियो रिकॉर्ड होगा. मेरे जितना बिजी होने गोल है, अरे यार. कम से कम हर रोज़ यू विल हैव टू, अगर मेरे जितना बिजी होना है तो बी रेडी टू, यू नो, बी इन म्यूजिक फॉर मोर देन 20 आवर्स अ डे, स्लीप फॉर 3-4 आवर्स, देन इट्स पॉसिबल. इन व्हाट एज यू डिड योर फर्स्ट रिकॉर्डिंग एंड मिक्सिंग? माय फर्स्ट रिकॉर्डिंग आई डिड एट अराउंड एट द एज ऑफ आई थिंक 18 एंड हाफ और 18. उस टाइम में क्या था, मिक्स मैंने स्टार्ट किया फ्रॉम द एज ऑफ 20 ऑनवर्ड्स, 20 या 20 एंड हाफ, मतलब स्टार्टिंग प्रोफेशनल. उस मैंने 2 साल सिर्फ खुद से ही प्रैक्टिस किया एंड देन स्लोली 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 आई स्टार्टेड फ्रॉम द एज ऑफ 20 आई बिलीव. बट रिकॉर्ड मैंने बहुत किया है. मैं अभी पिछले 5 साल पहले तक रिकॉर्ड करता था. आई थिंक 6 ईयर्स पहले तक रिकॉर्ड करता था. रिकॉर्डिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट गाइज. रील कवर सॉन्ग्स के लिए वोकल रिकॉर्डिंग मिक्सिंग पे एक वीडियो बनाओ, इंडीज विल ब्लेस यू. और जो जो मेन गाने का जो बनाया मैंने, वो सब टेक्निक तो सब मोर और लेस वही है ना. कैन यू प्लीज एक्सप्लेन RMS? एंड भाई प्लीज डोंट आस्क मी द ग्रेस स्ट्रिंग्स. I'm a very wrong guy to ask about LUFS, RMS, loudness. Very wrong guy. I'll just say that whatever sounds good, that's all. घर पे कब आ रहे हैं? आता हूँ. अनूप आता हूँ. मैं भी हूँ कंपोजर. ऐ देखो, अर्चित है ना इधर कंपोजर. आई एम अर्चित. RMS, सर व्यू ऑन 7th heaven. इट्स अ गुड रिवर्ब, वेरी गुड रिवर्ब. डिनो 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 फिर से आया. RMS, आई रिसेंटली प्रोड्यूस्ड एंड मिक्स अ फ्यू ट्रैक ऑफ फैजानी मूवीज एंड द कम्प्लीमेंट आई एम गेटिंग दैट योर मिक्सेस साउंड वेरी इंडियन और गोरा एंड यू पॉप अप टू माई हेड. नाइस, इन अ गुड वे, देन आई एम हैप्पी. सर TLM 102 बहुत सिबलेंस है मेल वॉइस पे, स्टूडियो में प्रीमिक्स होता है क्या वोकल? स्टूडियो में प्रीमिक्स मतलब अगर हार्श है तो मे बी उसका रीज़न होगा. माइक्स तो उतने हार्श होते नहीं है जनरली. पुखराज तुम सो नहीं रहे हो? अभी मैंने पुखराज को बोला सोने के लिए. रुको देखते हैं पुखराज क्या कर रहा है. लेट्स सी. एक्चुअली आई पुट माई फोन ऑन चार्ज सो आई वॉज वेटिंग टू गेट इट चार्ज. That is why I was not able to move from the place. But now, I am going to move from my room. Come to the hall. And I don't know what he is doing. Pukraj,
हेलो बोल रखो क्या ऐसा, तुम हेलो नहीं बोलोगे तो रूड हो जाएगा सबको। गाइज हेलो बोल दो पुखराज को। देखो पुखराज क्या कर रहा है, पुखराज ने लैपटॉप लगाया है, स्पीकर लगाया है, सबवूफर भी लगाया है, और हमारे पास एक 3D टीवी है। 3D टीवी देखो गाइज, इसमें सब डबल दिखाई दे रहा है। ये देखो दिख रहा है डबल 3D टीवी, आई कॉल इट एवरीथिंग, आई कांट अंडरस्टैंड एनीथिंग ऑन दिस टेलीविजन। सो ये सीन है, स्पेक्स, यू लाइक माई स्पेक्स? नाइस, इट हैज अ अटैचमेंट, यू अटैच इट एंड बिकम्स अ धूप वाला चश्मा। बॉलीवुड में मोबाइल से जो गाने रिकॉर्ड होते हैं रेयर केसेस में, वो मिक्स कैसे होता है, फिर प्रोफेशनल कैसे सुनाई देता है? बॉलीवुड में क्यों मोबाइल से कोई रिकॉर्ड करेगा मुझे बताओ एक बार। बॉलीवुड का मतलब ही होता है द सॉन्ग्स आर गेटिंग रिकॉर्डेड इन प्रोफेशनल वे विद लॉट ऑफ यू नो केयर इज बीन टेकन ऑन द सॉन्ग्स। मोबाइल रिकॉर्डिंग नहीं होता है। मे बी यू नो इफ यू वॉन्ट टू use your vocals like a sample or not like a main projected vocal, then you can record by mobile and you know you can treat it like a sample thing, but mobile pe record nahi hota bhai, bilkul galat baat hai ye, mobile pe karna bhi nahi chahiye record agar humko professionally, instead of mobile buy a SM58, that is around 7-8,000 rupees ka mic hai, basic mic hai wo, at least it will have that mic ka thing, you know it will capture the signal properly। सो मोबाइल सस्ता वाला ले लो और माइक ले लो, मैं यही सजेस्ट करूँगा। मैं बहुत अच्छा गाता हूँ, योर फ्रेंड योर फैन इज आस्किंग गर्लफ्रेंड पार्ट टू। गर्लफ्रेंड पार्ट टू होने के लिए ही हैज़ टू गेट अनदर गर्लफ्रेंड, देन पार्ट टू विल कम। हाय राहुल कैसे हो, हाउ टू सेपरेट सेम फ्रीक्वेंसीज साउंड यूजिंग रिवर्ब, how to separate same frequency sound, why do you see there is one thing I want to tell you guys, if the similar frequencies instrument are not disturbing and if it is acting as a one group, then there is no point of making it separate na? Say suppose agar live violin hai or cello hai or double bass hai और यू नो उसमें सोलो वायलिन भी चल रहा है, तो अगर मुझे सोलो वायलिन इतने सारे ग्रुप में उसका प्रेजेंस अलग से चाहिए तो आई इक्यू इट डिफरेंटली, आई सेपरेट द फ्रीक्वेंसीज डिफरेंटली। बट इफ आई हैव ग्रुप रनिंग ऑन ऑफ मल्टी लेयर वियोलास चेलो एंड ऑल दिस स्टफ, देन व्हाई वुड आई वांट टू मेक इट सेपरेट, इट इज़ अ ग्रुप। सो ये ज़रूरी नहीं है सेपरेट करना, मतलब व्हेन इट इज़ नीडेड देन ओनली यू हैव टू मेक इट सेपरेट। साइड चेन डायनेमिक 2-3 वोकल एनी आईडिया, सम टाइम आई ट्राई टू ग्रुप मेलेडिक सेक्शन ऑल टुगेदर एंड साइड चेन अ डायनेमिक ईक्यू विद वोकल टू गेट अ, या यू कैन डू दैट, 2-3 dB इज टू मच, यू विल फाइंड अ डिप इन म्यूजिक, यू शुड नॉट गो मोर देन 0.5 dB बिकॉज इट शुड, इफ यू आर डूइंग इट फॉर क्लैरिटी इट शुड बी अनहर्ड, इफ यू आर डूइंग इट फॉर प्रोसेसिंग टू यू यू वॉन्ट वर्ल्ड टू नो द प्रोसेसिंग दैट मैंने ये प्रोसेस किया है, देन यू शुड गो बॉन्कर्स, देन यू कैन डू एनीथिंग। How do you know that the mixing is done? It cannot be done. It's never done. It's a deadline. Deadline के वजह से मुझे मालूम पड़ता है कि अच्छा मिक्स हो गया खत्म, अभी अभी देना पड़ेगा। Otherwise, mix is never done. Any creative job is never done until unless there is a deadline. ये बहुत अच्छा टिप दे रहा हूँ मैं। How many years it took for you to mix a song properly? I'm still learning, brother. It's a long process. But yeah, it took for me to, you know, if you really want to get a nice and solid mix, at least हमको एक 10 साल तो spend करना ही पड़ेगा process में, सीखने में 10 से 12 साल to come to a certain stage where we are able to mix, you know, जहाँ पर time, because more time you spend on the mixing, more you realize that you, like जितना मैं जितने साल डालता गया mixing में, जैसे जैसे साल गुजरते गए मुझे मालूम पड़ता गया कि मुझे कुछ नहीं आता है। So more we, you know, explore, we will feel that we don't know anything. So in art, it's always like this. Any kind of art. Why all sound inner comes live in live? Because raat mein hi free hote hai na.
In live, you use stereo for all instrument. I don't use. It depends on the producer and composer how they use. I to just take their song when they give and try to, you know, make it sound where they are happy and enjoying. That's what I do. It's possible to mix a stereo mix session under a surround. Is it possible to mix a stereo mix session as a surround mix later? हाँ, स्टीरियो मिक्स को यू कैन कन्वर्ट, बट इफ यू आर गोइंग लाइक अ प्रॉपर प्रॉपर एक्सपैंडेड फॉर्मेट देन इट्स बेटर टू हैव स्टेम्स. ओमनी और हाइपरकार्डियड, वॉट एवर यू लाइक. माई ट्रैक्स डजंट साउंड सेम ऑन डिफरेंट डिवाइसेस लाइक फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स. या बिकॉज यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट मोर ऑन द टुगेदरनेस ऑफ द ट्रैक, इवन यू नो even frequencies, control of excessive dynamics, ये सब अगर करोगे तो फिर track का pronunciation सही रहेगा. हाँ, girlfriend part two, girlfriend मैं बना दूँ क्या girlfriend part two? मैं काफ़ी ऊपर हूँ, नीचे हूँ, कहाँ ऊपर हूँ? You are DJ king, that's why you're saying like this. We guys are not DJ king man, we are acoustic guys, so हम acoustic piano की बात कर रहे हैं, not keyboard. Secret of good mixes are good recording. What if there is no recording? What if everything is sample? Then? I ask you a question. Mridu, I have purchased a Manly Reference carded mic. Need some tips how to record and mix. Manly Reference carded mic also acts like any other mic, but it sounds much better, way better if it is combined with Manly. क्या है बॉक्स बॉक्स ना पुकर बॉक्स बॉक्स हाँ बॉक्स बॉक्स देन माइक का परफॉर्मेंस बहुत प्लस हो जाता है, लाइक डबल हो जाता है माइक का परफॉर्मेंस. मेरे असिस्टेंट बनने के लिए क्या करना चाहिए अभी क्या बताऊँ मैं. मैं कितनी मैं मुझे लगता है मुझे एक पूरा शहर लेना पड़ेगा. मुझे जितने मैसेज आते हैं मेरे साथ रहने के लिए, आई थिंक आई हैव टू टेक वन एंटायर एरिया एंड बिल्ड वन कॉलोनी, ह्यूज कॉलोनी, बिकॉज इट्स इन थाउजेंड्स. सो व्हाट टू से, व्हाट कैन आई से. व्हाट बुक विल यू रिकमेंड अदर देन मिक्सिंग एंड मास्टरिंग इंजीनियर्स हैंड बुक? आई नॉट रेड मच बुक, सो ओनली यूट्यूब्स एंड ऑल गूगल पीपल्स एक्सपीरियंस. हाई घटक, हाउ आर यू? यू आर ऑल्सो नाइट बर्ड ना, कोई नहीं सोता है. Any other mixing channel artist you like us to know? There are a lot. Go on iTunes, check out today's top 10 songs, you know, 100 top 100 songs. You'll find a lot of people over there. And then, you know, वो करते हैं ना, क्या बोलते हैं उसको, suggest करता है. Whatever artist you listen, will suggest you with similar kind of artists. So that's how we explore new artists. नहीं हुआ जेप चीट्स अभी तक. व्हाट्स क्रैकिंग? व्हाट इज क्रैकिंग घटक? 3D टीवी, यस. डोंट होटल पीपल कंप्लेन व्हेन यू सेट ऑल दैट अप? अरे यार, ये बहुत बड़ा है प्लेस है, मतलब इट्स बिगर देन अ फ्लैट. इट्स वेरी लार्ज, इट हैज बेडरूम्स एंड ऑल, सो नो स्ट्रेस, डोंट वरी. कंप्लेन करेंगे तो देखा जाएगा. मैं मेरा तो मिक्स नहीं बंद कर सकता. विच आई यूज जेनलेक सबवूफर. मैं लाइव भी मिक्स करता हूँ, यस आई डू. भाई, आई एम यूजिंग KRK रॉकेट 5 मॉनिटर विदाउट ऑडियो. डज दैट, यस इट विल इम्पैक्ट योर मिक्स. यू हैव टू हैव ऑडियो इंटरफेस बिकॉज यू मस्ट बी टेकिंग EP आउट एंड मिक्सिंग. दैट्स नॉट द राइट वे. आई ऑल्सो डिड दैट, बट देन बाद में जब मेरे पास पैसे आए तो मैंने अपग्रेड कर लिया, मैंने कार्ड खरीदा. दर्शन, हाउ आर यू? न्यू वीडियो स्टूडियो जाके करना चाहिए रिकॉर्डिंग जी. हाय हिमानी, या रोड 21 के बारे में रिव्यू क्या? अब माइक रिव्यू तो गो टू गूगल, गो टू गियर स्लट्स. आई डोंट नो, दे चेंज द नेम आई बिलीव. जस्ट टाइप द माइक नेम, देर विल बी फोरम, देर आर थाउजेंड्स ऑफ पीपल यूजिंग द माइक.
multiple mics. They are putting their samples also, what they recorded. So you can download the samples from there. You can hear the difference between mic of the same vocal. So you'll get an idea of about mics also. ये जो थोड़े थोड़े से लेजी वाले जो आते हैं ना क्वेश्चन बिना ढूंढे हुए, ये गलत बात है गाइस. When do we understand that? I'm not telling you lazy, huh? Don't take it on yourself. I've recently bought a manly. मैं क्यों मेरा मेरा इंस्टाग्राम क्यों ऐसा होता है, ऊपर कैसे चला जाता है. How to understand that the tracks are fighting? सुन के ही मालूम पड़ता है, ऐसा कुछ नहीं है. सुन के ही मालूम पड़ता है कि ट्रैक्स में झगड़ा चल रहा है. देयर इज नथिंग एल्स टू अंडरस्टैंड बॉबी. डज इट गॉट कॉज फेज? किस चीज में फेज? विच टाइप ऑफ रिवर्ब वी शुड यूज फॉर ग्रुप आइलैंड? एक बहुत अच्छा रिवर्ब है, मुझे बहुत पसंद है स्ट्रिंग्स के लिए. इट्स कॉल्ड EOS 2. इट्स वेरी सिजली, ब्राइट and nice clean reverb. I use it for lot of instruments. EOS 2. There's EOS 1 also, but I think wo discontinue ho gaya, to maine EOS 2 liya hai. Ab mere ko comments late dikh rahe hai na, are bahut comments hai, matlab main kaise jaa mixing session mein pata chala hai ki actual mein kitne sare tracks hai, but song sunte samay lagta hai bahut, kab instrument vocal cut ho, acche mix kar lete ho. कैसे बताया जाए, क्या कैसे किया जाए, क्या मैडम भी रात तक जागती? नहीं भाई, हम दोनों का टाइमिंग बहुत अलग है. बहुत अलग है. मिक्स सेटिस्फाई हूँ, बट सर हाई फ्रीक्वेंसी में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ सर, जैसे आपके गाने हाई. तो ब्रदर्स, द थिंग इज़ दैट कि मिक्स में जो सबसे डिफिकल्ट चीज़ होती है मालूम है, वो होता है हाईज एंड लोअर एंड. हम मिड क्रैक कर लेते हैं बिकॉज इट्स नो, इट्स अ वेरी नेचुरल थिंग. लो मिड भी क्रैक हो जाता है, बट द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग इज हायर एंड एंड लोअर एंड. फॉर दैट ओनली वी नीड टू जस्ट कीप प्रैक्टिसिंग, कीप वॉचिंग वीडियोज, कीप टेकिंग आइडियाज फ्रॉम अदर पीपल, एंड देन क्या बोलूँ मैं, सच बोलता हूँ, मतलब मैं आई कांट बटर थिंग्स अप एंड टेल यू कि यू नो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा. बट ऐसा नहीं होता है, हमको करते करते ही होता है. मैनली वॉक्स बॉक्स VST और हार्डवेयर में कौन सा अच्छा है? शुभ, आपकी अगर गर्लफ्रेंड है तो आप वीडियो कॉल पे बात करना चाहोगे कि आप मिलना चाहोगे? बस आप मेरा आंसर समझ जाओ. हाय गौरव, हाय रजत. विच इज माई फेवरेट वो रिवर्ब? आई यूज रजत, आई यूज बहुत सारा, मतलब वलहला है, US है, लॉजिक का बेसिक रिवर्ब है, लाइक व्हाट इज दैट न्यू प्लगइन, देयर स्पेस डिजाइनर, देयर इज वन मोर, क्रोमा वर्ब. आई लाइक क्रोमा वर्ब आल्सो. म्यूजिक कॉल नहीं, यस नाम भी रख लिया. इंटरेस्टेड इन KII 3? एवरीवन इज स्लीपलेस. हाँ, बहुत सारे क्वेश्चन. आप एकेडमी खोल दो ना प्लीज. मैनी पीपल, एकेडमी खोल दूँ क्या? एक्चुअली मैं अभी कौन कौन ज्वाइन करेगा, चलो मैं एक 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 वोटिंग चीज रखता हूँ. एक दिन मैं देखता हूँ कि कितने लोग सीरियस है पैसे खर्च करने के लिए. फास्टेस्ट सॉन्ग यू मिक्स्ड एंड हाउ लॉन्ग इट टुक? फास्टेस्ट आई हैव मिक्स्ड इन 18 मिनट्स. That's the fastest. Longest is 2 months. Okay, hold to whatever you say. No problem. Will make my day. Sir, मैं ज़्यादा programming करता हूँ. Can you please tell me हर MIDI track को mono में export करूँ या stereo में? Stereo में करो भाई. Mono में क्यों कर रहे हो? गुवाहाटी आता हूँ, time मिलेगा तो मैं आता हूँ. मुझे बहुत पसंद है गुवाहाटी. My friend, one of my very close friend is from Guwahati. When to use mono reverb and when to use stereo reverb? Yes, this is a very good question, yaar. To actually kya hai malum hai? If you have lot of stereo element going on in song, na, and then when you are adding stereo reverb also, of course you can add stereo reverb, but you can add layers of, you know, semi-stereo kind of, you know, off, thoda sa center mein leke aa sakte hai. और अगर वॉइस को थोड़ा सा डर्टी कर रहे हैं
तो देन यू कैन गो मोनो. इफ़ यू गो मोनो रिवर्ब ना वॉइस साउंड स्लाइटली डर्टी विच एड्स कलर समटाइम ऑन फ्यू ट्रैक्स, सो यू कैन ट्राई दैट. Use subs on aux, sir. Should we use subs on aux or as matrix in live? Subs actually as an aux use karna chahiye if you are using through matrix or whatever, but you have to have sub separate so that you can control the sub volume. If you are using as a crossover, you won't be able to control sub volume in live, and you may end up having a lot of low rumble feedbacks. So it's important to take sub on a bus. Like a separate channel. Is it necessary to have Dolby Atmos Studio to mix in Dolby? It's like same thing. Like the way we mix stereo, if there is a room, if there are speakers, definitely it is going to be more better rather than doing things on headphone. सी जस्ट इमेजिन ना, अभी स्टीरियो अगर मिक्स कर रहे हेडफोन में तो कितना उसका ये हो रहा है, यू नो, यू कैन जज इट बाई योर सेल्फ ओनली. फर्दर आई विल नॉट से, बट यू कैन थिंक. लाला भीमला में टोटल टैक्स कितने थे? आई थिंक मोर देन 400-500, आई थिंक सो, या. इफ डॉस टॉक प्लग इन कैन डू एवरीथिंग, वाई पीपल गो फॉर थर्ड पार्टी प्लग इन? Because third party plugin has colors added to it because of algorithm. Since I have been using hardwares and plugins in so many years, so I know the sound of most of the plugins, most of the hardwares. So that's why I use basic plugin, and I kind of, you know, shuffle my session from one system to other system. So when I'm using stock plugins, it's easy to play, you know, system load kam padta hai, mera mix clean rehta hai uske wajah se. If system is clean, if it's not taking load, mera nahi, kisi ka bhi mix clean rahega. Abhi ye to wahi wala sawal ho gaya ki hum auto rickshaw mein bhi A point to B point pe ja sakte hain, to gaadi kyon khareedte hain? Experience ke liye, experience karna padta hai humko. हम प्लगइन्स खरीदेंगे तो एक्सपीरियंस करेंगे, तो जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस करेंगे उतना ज़्यादा आइडियाज आएगा हमारे दिमाग में. काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गया, पहले मैं बहुत ऊपर था, अभी मैं बहुत नीचे आ गया. अरे यार, ये तो गड़बड़ हो गया. हाय जेडी, हाउ आर यू? कलंक लॉन्गेस्ट. मैं आऊँगा आपके कोचिंग में. शुभ आओगे क्या? डू यू ट्यून योर पी ए बाई योर सेल्फ और यू टेक सिस्टम इंजीनियर? सो आई थिंक इफ वी आर डूइंग गिग्स ऑन मेन सिटीज, देन इफ द वेंडर इज नाइस, दे हैव सिस्टम इंजीनियर. बट बींग एनी ट्यूनिंग एनी थिंग, आई ट्विक द थिंग ऑन माई मास्टर, सो आई काइंड ऑफ ट्यून इट अकॉर्डिंग टू माई ईयर एंड माई टेस्ट. ज्वाइन करूँगा. हाँ, दो लोग मिले भाई मेरे कोचिंग में ज्वाइन करने के लिए. कब लूँगा मैं बताओ? कब कोर्सेज लूँगा मैं बैठ के? कब बताऊँगा? आ जाओगे सब लोग उधर और फिर मैं ही नहीं रहूँगा तो गड़बड़ हो जाएगा. फ्रूटी लूप्स मैं नहीं यूज़ करता हूँ, बचपन में यूज़ करता था. चलम्मा चलम्मा सॉन्ग इज़ डन बाय विनय श्रीधर, ही इज़ मिक्स बाय विनय. आई हैव मास्टर्ड द सॉन्ग. बहुत इजी इंटरफेस के साथ आता है. फ्रूटी लूप्स यूज़ करके बताओ इफ पॉसिबल. फ्रूटी लूप्स में क्या करूँ मैं? मिक्स करूँ? अगर कोई सेशन कर रहा है तो मिक्सिंग में आ रहा है तो मैं मिक्स करूँगा, अगर नहीं कर रहा तो आई एम हैप्पी विथ लॉजिक, क्यूबेस एंड निंडो एंड प्रो टूल्स एंड रिसेंटली येस्टरडे एक्चुअली यस लास्ट नाइट ओनली आई ट्राइड मिक्सिंग ऑन एबल्टन. डीनू का एक नया गाना आ रहा है कुछ दिनों में आ जाएगा. वो मैंने एबल्टन में किया, फर्स्ट टाइम आई मिक्स्ड ऑन एबल्टन. सो आई एम लर्निंग ऑल द डॉज फॉर मिक्सिंग. सो बाय टिल नाउ आई हैव मिक्स्ड, एबल्टन इज द न्यू वन. देन आई ट्राइड मिक्सिंग ऑन डीपी ऑल्सो, देन लॉजिक क्यूबेस निंडो प्रो टूल्स. दीज आर द मेन डॉज विच आई एम मिक्सिंग सिंस लाइक द टाइम इट द डॉ स्टार्टेड, सो और वर्किंग ऑन इट. एवरेज नंबर ऑफ रिवर्ब्स यूज्ड यू पुट इन अ मिक्स,
If it is a dry song, no reverb. If it is a reverb required song, I can go till 20-20 reverbs, 8, 10, 15 reverb combination of वोकल पे ही कॉम्बिनेशन रहेगा अराउंड 6 से 7 रिवर्ब का, अलग अलग, यू नो, प्लेट, रूम, लॉन्ग, डर्टी, क्लीन, हाई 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 रेस्पॉन्स रिवर्ब, डार्क रिवर्ब. सो इट विल बी इट्स अ कॉम्बिनेशन. आई यूज़ कॉम्बिनेशन ऑफ मल्टीपल रिवर्ब, नॉट सिंगल रिवर्ब. सिंगल रिवर्ब इज़ वेरी पेल, यू नो, नो वेट. आप जानते नहीं हैं लोग कितने सीरियस हैं स्टार्ट एकेडमी. अरे सीरियस है मैं. अच्छा, मेरा क्लोन बनाना पड़ेगा. कोई डॉक्टर है क्या इधर? पुखराज तुम सो जाओ. पुखराज क्या कर रहे हो? पुखराज को मैं बोला सोने के लिए, सो ही नहीं रहा. डॉन वेलन डू विद बॉलीवुड सॉन्ग्स इन मास्टर? यस, ही इज अ वेरी गुड मास्टरिंग इंजीनियर. आई लव हिज मास्टर्स. ही इज अ गुड फ्रेंड ऑफ माइन ऑल्सो. हम लोग बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, बात करते हैं. एक बार डोनल के यहाँ जाऊँगा तो फिर वहाँ से लाइव करूँगा. मैं बताऊँगा कि क्या क्या, व्हाट ही इज़ डूइंग. इज इट नेसेसरी टू सैम्पल एवरी रिदम? सी, वंस यू रिकॉर्ड समथिंग, इट कम्स एज अ वेव फाइल इन योर डॉ, देन इट्स लाइक अ सैम्पल ओनली. यू कैन जस्ट तेड़ो मरोड़ो तोड़ो फोड़ो रिवर्स करो. यू डू एनी थिंग, इट एक्ट्स लाइक अ सैम्पल, यू नो. थैंक यू दीपक. टिप फॉर लो एंड मिक्सिंग. लो एंड मिक्सिंग के लिए टिप ये है कि आपका लो, देखो गाइस, एक बात बताता हूँ. लेट्स कम टू ह्यूमन साइकोलॉजी, लिसनिंग साइकोलॉजी, हियरिंग हियरिंग साइकोलॉजी, जो हम सुनते हैं. तो अभी अगर मेरा हाइज क्लीन है और मेरा हाई मिड क्लीन नहीं है तो मुझे मेरा हाइज भी डर्टी सुनाई देगा. अगर मेरा लोज क्लीन है और अगर मेरा लो मिड क्लीन नहीं है तो मुझे मेरा लोज भी डर्टी सुनाई देगा. बिकॉज एवरीथिंग इज को रिलेवेंट इन द ट्रैक. यू नो, फ्रीक्वेंसीज आर स्टिच ना, इट्स अटैच्ड विथ मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट. सो इमेजिन अ बॉक्स विच इज अ फ्रीक्वेंसी बॉक्स. द इंस्ट्रूमेंट आर द, यू नो, फाइल्स विच इज काइंड ऑफ, यू नो, स्टिचिंग ए ए बॉक्स का ए पॉइंट टू बी पॉइंट वो जोड़ रहा है साथ में. तो वैसा सोचोगे तो देन यू, और एक और ट्रिक बताता हूँ. ये ट्रिक है एक्चुअली. तो अगर जब मिक्स कंप्लीट कर लिया है और जानने का है कि मेरा लो एंड कितना क्लीन है, मेरा लो मिड कितना क्लीन है, वेदर लो मिड्स आर डिस्टॉर्टिंग, वेदर हाईज आर क्लीन और नॉट, वेदर हाई मिड इज़ वेरी शार्प, हार्श, श्रिल, पुट वन फैब फिल्टर और वॉट एवर प्लग इन विच कैन, यू नो, डू सोलो. Or maybe you add a normal reverb, filter out all the highs, just come to lower end till 60 and hear it and see what is happening in that area, in the mix track, on the master. Then, you know, cut low till 60, 70, cut highs till, you know, 100. From 60 to 100, hear, listen to your track. What is happening? Is my, around my 100, what things are hitting? Kick, bass, wo kya, kitna clash ho raha hai, isse malum padta hai. It'll open your, you know, listening, hearing senses. मतलब एक आइडिया देगा कि हमारा फ्रीक्वेंसी कितना क्लीन है और कितना क्लमजी है उस जगह पे. सॉन्ग में पियानो और वोकल ही, उनको बिग साउंड कैसे करे? रिवर्ब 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 रिवर्ब, गुड कंप्रेशन, इट साउंड बिग. आई हैव SSL 2+, इट्स गुड इनफ टू रिकॉर्ड एंड वर्क. या फॉर बेसिक्स वाई नॉट, इट्स वेरी गुड. डजेंट हैव अ स्टैंडर्ड वर्क फ्लो फ्रूटी लूप, बट इट्स अमेजिंग स्टैंड अलोन. सो द ओनली थिंग विद फ्रूटी लूप्स, वॉट आई ऑब्जर्व इज द साउंड इंजन. So when you are listening inside that, it's fine. But when you come to other DAWs, there's a difference in sound engine in every DAW. So जिस DAW का sound engine better है वो DAW popular है, ऐसा होता है. और उस DAW पर सबसे ज़्यादा लोग काम करते हैं. Because end of the day, when you are exporting track, your track has to sound more or less, you know, nice ना. In conversion, if the sound engine is not that great, then it's going to sound क्लटर, क्लटरी सुनाई देगा वो थोड़ा सा. नॉट, आई एम नॉट टॉकिंग बट फ्लूटरी, क्लटरी सुनाई देगा, फ्लूटरी लूप्स नहीं, बट कोई भी डॉ जिसका साउंड इंजन उतना बेटर नहीं है. ऐसे तो बहुत सारे है, एसिड है, बहुत सारे डॉ है. ओके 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 ओके, फिर मेरा क्वेश्चन चला गया. व्हेन वी सी योर मिक्स ऑन स्टूडियो वन? आई हैव यूज स्टूडियो, आई हैव स्टूडियो वन ऑल्सो, स्टूडियो वन टू ऑल्सो. आई यूज टू मिक्स नहीं करना था
तो अगर उसका वेव बाउंस करेंगे तो कन्वर्जन होगा, उसमें लॉसेस होंगे, वाइब चेंज हो जाएगा, इसलिए हमने उसको सेम डोमिनिक्स किया। सनी आया, सनी आया, सनी आया, सनी किधर है, सनी किधर है, मल्टीपल रिवर्ब्स वाला फंडा समझा दो। मल्टीपल वही है, हाँ, एक ब्राइट रिवर्ब यूज करो तो एक डार्क रिवर्ब यूज करो, उसको कंबाइन करो, वॉल्यूम बैलेंस करो, तो देखो वॉइस कितना फैट हो रहा है, इंस्ट्रूमेंट कितना फैट हो रहा है, कितना वाइड हो रहा है। हाउ डू यू मैनेज ईयर फटिक? इफ यू डोंट लिसन लाउड यू विल नॉट गेट ईयर फटिक। स्टॉप लिसनिंग हियरिंग लाउड गाइज। कम ही ज्यादा है, कम वॉल्यूम में सुनो। एबल्टन में बस वेव फॉर्म बड़े नहीं होते तो वेव फॉर्म बड़ा पता नहीं, मैं तो वेव फॉर्म वगैरह नहीं देखा, मैंने तो बस चैनल्स में प्लगइन लोड, प्लगइन जो प्रोडक्शन वाला जो सेशन था उसके प्लगइन पे ही मैंने ट्वीक्स किए, मैंने इनफैक्ट कोई एक्स्ट्रा प्लगइन ऐड भी नहीं किया। सनी आर यू एट स्टूडियो? कहाँ पर हो तुम, स्टूडियो में हो? You mentioned we should mix in less volume to get proper low end. Do we need to check it in louder volume as per as the... Yes, yes, you have to check it in loud volume. Agar low volume pe mix isliye bolta hu main, ear fatigue ke liye. You guys can run, you know, you guys can work for longer hours. But once you are done mixing, if you want to check, like main car mein jata hu to main blast karke sunta hu. Matlab, in my car, I just itna blast karta hu ki kaanch phut jayega. Do you imagine the mix inside your mind before touching the fader? Basically, anything we do, you know, it has to be imagined prior. Then the later process is, hum usko kaise uske saath ud rahe hain, flow kar rahe hain, aur kya kya improvise kar rahe hain, it's on the process. But before starting any mix, you have to have the final result in your head. Otherwise, we'll not go anywhere. We'll end up going into 10 different directions and... you know, we'll make ourselves confused. Fab filter or wave C2? Fab filter. Wave C2 bhi bahut acha hai. Actually, dono, but alag-alag signals ke liye use ho. Matlab, main use karta hoon. For different kind of signal. If producer and mix track a song in Pro Tools and client open that in Logic and Ada, does the quality... You can't... if you're taking... If once you bounce wave na guys, there is a difference. Once you bounce wave from the DAW, there is a difference. So usko koi nahi rok sakta. So basically dekho, main hum logon ko kitna khayal rakhna padta hai. When the track is produced, it's coming from producer to mix engineer. There is one bounce happening with the wave, and then suppose we are importing it again. Another conversion happening. Bounce के टाइम पे एक कन्वर्जन हुआ, मैंने इंपोर्ट किया, एक कन्वर्जन हुआ, अभी मैं मिक्स कर रहा हूँ, अगर मैं हार्डवेयर यूज़ कर रहा हूँ तो वो बाहर जा रहा है, एक और कन्वर्जन हो रहा है, रिटर्न आ रहा है, एक और कन्वर्जन हो रहा है, बिकॉज ए टू डी, डी टू ए इज हैपनिंग, एंड देन उसके बाद फिर मैं वेव बाउंस कर रहा हूँ मास्टर, वो एक कन्वर्जन हो रहा है, उसके बाद वो वीडियो के सॉफ्टवेयर पे जा रहा है यूट्यूब के लिए, उसमें इंपोर्ट हो रहा है, उधर एक कन्वर्जन हो रहा है, उस पर स्लैप होके एक्सपोर्ट हो रहा है, उधर एक कन्वर्जन हो रहा है, then after that it is getting exported to a very high resolution file which is around I don't know how many GBs, then it is going on YouTube and it is getting uploaded on MP4 and again one more conversion is happening. So the mix what you guys listen of anybody is not the direct source, not at all. Jo hum sunte hain karne ke time mein wo koi nahi sunta hai, to humko itne sare conversions ko dhyan mein rakhna padega, itne sare generation loss ko mind mein rakhna padega कि हमारा फाइल इतने सारे थपेड़े थप्पड़ लात घूसों से गुजर रहा है, तो इतना मार खाने के बाद भी उसमें जान रहना चाहिए. तो इट्स जस्ट नॉट अबाउट ओनली थिंकिंग अबाउट फ्रीक्वेंसीज एंड यू नो रिवर्ब्स एंड ओवरऑल साउंड एंड हाउ इट इज गोइंग टू प्ले ऑन द स्पीकर. दिस इज वन पार्ट एंड दिस इज द अनदर पार्ट व्हाट आल्सो वी हैव टू थिंक एज अ मिक्स इंजीनियर, यू नो. That's the thing. Hi Anandi, how are you? Anandi ने अभी एक बहुत beautiful गाना गाया है, guys जाके सुनो, मन केसर केसर. You go and listen to all the songs in that album. Beautiful album, please. And congratulate her, wish her for the song. It's very beautiful. It's very lovely. She sang so well. You sound so good. Which is
is a better logic. Pro Tools, it's on use. All DAWs, these all main DAWs are nice. When I add some masking problem, yes. So for that, what we have to do is we have to clean the frequencies. Baap re, question matlab itne sare questions late kahan ho yaar tum log sab mere. Ek minute, abhi bahut seriousness ho gaya. Let's add some filter because session is, oh, I got tattoo on my neck also. Bahut serious ho gaya. Take care of conversion. To take care of conversion, how much out ceiling is proper? You can go from 0.3 decibels is the minimum. You can go half dB also, but 0.3 decibel is cool. Minus 0.3 decibel out ceiling, because every time you import export, you're losing 0.1 decibels in conversion. So agar 0 decibel pe track rahega, to the moment you import, it's going plus 0, so it will start clipping. Then again export, then again import, again export, again import. So tab tak khichdi ban jata hai track ka, full khichdi. Indian dream, you love me more than your girlfriend, literally and metaphorically. ऐसा मत बोलो, वो ये कभी देख लो, वो सुनने के लिए गुस्सा करेगी तुम्हारे ऊपर. बैक टू द नाइट आवर. यस गुरसिमर, हाउ आर यू? मिक्स के लिए रेफरेंस ट्रैक बेस्ट पॉसिबल क्वालिटी में कहाँ से उठाया जाए? मिक्स के लिए रेफरेंस ट्रैक, अब कुछ भी है ना, अपने कंप्यूटर पे आईट्यून्स डाल लो, उस पर सुन लो, और डॉ पे फिर करो. देर इज नो नीड ऑफ इम्पोर्टिंग योर ट्रैक इन द डॉ टू यू नो टेक द रेफरेंस. यू जस्ट नीड वन ओवरऑल वाइब, ओवरऑल लाउडनेस, ओवरऑल फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स, and then you are done with the reference track. Rest of all to sab alag alag rehta hai na. How to control the reverb? You can use compressor to control the reverb. Try less attack, fast release, higher ratio. It will control your low mids of reverb in better way. Threshold according to how much you want to reduce, how much you want to control basically. भाई इसका थॉट्स मैं क्लासिक कैसे दूँ? आपका एक कॉस्ट्यूम फिल्टर, फिल्टर बना सकते हैं क्या? कोई बना सक, कोई बना, कोई फिल्टर विल्टर. आई लाइक दिस फिल्टर, दिस इज सो गुड. पुखराज तुम भी, ओहो क्या कर रहे हो तुम? अरेंज कर रहे हो? देखो गाइज, मैं एंजल हो गया हूँ अभी, किसको किसको क्या चाहिए बताओ. एप्पल म्यूजिक वर्सेस स्पॉटिफाई, टाइडल इज माई फेवरेट, बट या आई डोंट लिसन मच टू स्पॉटिफाई, आई टाइडल, अदरवाइज एप्पल म्यूजिक. चेक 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 चेक, नो साउंड नो साउंड नो साउंड नो साउंड नो साउंड नो साउंड. आईफोन ड्रिप, आई थिंक आ रहा है साउंड, अभी नहीं आ रहा. नो साउंड आया गाइज, इट्स बिकॉज ऑफ सम सिग्नल इश्यू. माउथ रीडिंग, माँ मैं कब से बात कर रहा हूँ, इतने सारे सवालों के जवाब दे रहा हूँ मैं यार. एक मुझे एक्चुअली, मुझे इंस्टाग्राम चैट के लिए एक अलग से वो चाहिए, टीवी चाहिए, जहाँ पे सब ऊपर से नीचे देख सकूँ एक साथ. इतना छोटा सा विंडो है मेरे फ़ोन में और इतने बड़े बड़े, इसलिए बोला था एंड्रॉयड फ़ोन लो, आईफोन भरोसा नहीं है, दिखाना माइक ख़राब हो जाता है. अच्छा तो आपको लगता है कि ये डायरेक्ट आईफोन से टेलीकास्ट हो रहा है क्या? इसमें एक थर्ड पार्टी नहीं है क्या बीच में? इंस्टाग्राम और उसके पहले इंटरनेट और उसके पहले, बताओ आ रहा है अभी साउंड? आ रहा है. 100 dB थ्रेशोल्ड आ गया. वाह, मैं नीचे जा रहा हूँ गाइज, मैं नीचे जा रहा हूँ, देखते हैं कौन है इधर. लेट मी जस्ट सी हु इज देयर टू ऐड. कौन है भाई, कौन है, किसको ऐड करूं, किसको ऐड करूं, किसको ऐड करूं? वेर इज सनी? सनी इज नॉट हियर. इफ सनी इज देयर देन आई कैन ऐड हिम एंड यू नो
वी कैन सी हिज स्टूडियो. बहुत मजा आएगा. जस्ट टैग हिम ना, टैग हिम एंड गेट हिम ऑन लाइव ना. आई थिंक ही मस्ट बी अवेक ओनली. दोबारा अभी क्या बोल रहा था मैं, मुझे पता नहीं. मैं तो बहुत सारे चीज बोला यार बीच में, कब से साउंड नहीं आ रहा मुझे पता ही नहीं. Oh shit. So much conversion is happening. Hi Shadab, I do music producer composer, need to understand Atmos well for producing bouncing a song for Atmos mix. Yeah, it's good to understand the layering. So basically, you know, if you have an idea of 5.1 monitoring, it's the expanded format of 5.1 is 7.1.2 9.1 Atmos. So surround ka agar ek basic idea hai to definitely उस हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं. ऑडिशन और गैराज बैंड, ये आइडिया नहीं यार. गैराज बैंड, हाँ. साकेत, हाउ आर यू साकेत? एलाउ नाउ साकेत. सनी एम और वाह, सब लोग सनी को टैग कर रहे हैं अभी. देखो अगर वो जागा होगा, स्टूडियो में होगा, फ्री होगा तो आएगा. देन वी कैन डिस्टर्ब हिम टू शो हिज स्टूडियो. Or let me see if I can, I'm not able to add here. No audio cue. It's necessary to sample the rhythm section, to song, music, scale, pitch, to which important live drum kick. Is it important to sample? तो मैंने वही बोला ना, विजय शिवा, ओके शिवा, विजय शिवा, शिवा मैंने वही बोला ना, वंस यू रिकॉर्ड एनीथिंग ऑन योर डॉ, इट डिपेंड्स ऑन यू. यू कैन, वंस इट इज रिकॉर्डेड इट्स अ सैंपल ना. सी यू गॉट माय पॉइंट. एक बार आपने वोकल का आलाप रिकॉर्ड कर लिया, अभी आप उसको जो भी करोगे वो बन जाता ऑडियो सैंपल. आप उसके साथ जो भी करोगे तो वो सैंपल ही हो गया ना. दैट्स व्हाट आई टोल्ड यू दैट टाइम. I'm good, Saket. Hi, Antara, how are you? कैसे हो अंतरा? सो जाओ अंतरा, अभी क्या बोलो अंतरा, नींद नहीं आ रही यार. अभी जाता हूँ, सो जाता हूँ. मुझे सुबह ना 9 बजे उठने का गाइस, इधर सुबह सुबह उठना पड़ता है. इनके इनके मिक्स सीक्रेट अश्विन, अब क्या सीक्रेट है मुझे बताओ. बोलो अब अश्विन, अब क्या हम क्या सीक्रेट है? अभी तो कोई सीक्रेट नहीं है, तो उसका सेशन तो यूट्यूब पे ही है. अब और अभी एक ही सीक्रेट है कि मैंने पूजा वूजा किया होगा, बैठ करके कुछ हवन किया होगा या प्रे किया होगा, इसलिए नींद नहीं आ रही अंतरा यार. मैं, मेरे को आदत हो गई ना रोज सुबह 6-7 बजे सोने के लिए. गुरसिमर, मुझे याद है शायद ऑडियो गया था तो मैंने बताया था कि लास्ट टाइम हमारा एक बहुत लंबा कॉन्वर्जेशन हुआ था लाइव पे ही. मतलब मैंने कुछ एक्सप्लेन किया था, तो डेफिनेटली आई रिमेम्बर यू गुरसिमर. आई डिडंट, भूला नहीं मैं. अच्छा सनी सो गया है क्या? ओह सनी सो गया है गाइस, उसको टैग मत करो. सनी सो गया है, अंतरा ने बोल दिया है सनी सो गया, उसको टैग मत करो. अभी उसको टैग करेंगे तो प्रिंग प्रिंग करेगा फोन. ओके चलो किसी को लाइव लेते हैं, साथ में लेते हैं. मैं बहुत बहुत बोर हो गया हूँ अकेले बात करते करते.